माय चैनल। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसी होम रेमेडी, इसका प्रयोग करके आप सर्दी, खांसी, जुकाम सभी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। जैसा कि अभी स्टार्ट हो गई है सर्दियाँ, और सर्दियाँ स्टार्ट होते ही ये बहुत ही आम समस्या है जो कि घर में बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सभी लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम हो ही जाता है। और जब ज़्यादा दिनों तक रहता है तो हम बाहर की मेडिसिन का यूज़ करते हैं। तो ज़्यादा दिनों तक बाहर की मेडिसिन का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि खास करके घर में जो छोटे बच्चे होते हैं और घर में जो बुजुर्ग होते हैं उन सभी लोगों को लगभग पूरी सर्दियां निकल जाती हैं, उनको सर्दी, खांसी, जुकाम रहते हुए। तो उनको ज़्यादा मेडिसिन नहीं देनी चाहिए, क्योंकि मेडिसिन के बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होते हैं और उनका हमारी बॉडी पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। तो मेडिसिन का प्रयोग ना करके आप होम रेमेडी का यूज़ कर सकते हैं। और आज के इस वीडियो में मैं आपको आगे दिखाने वाली हूँ कि हम इस रेमेडी को कैसे तैयार कर सकते हैं। और इस रेमेडी में हम जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे हमारे घर में, हमारे किचन में अवेलेबल होते हैं। तो आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। अगर आपको आज का ये मेरा वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको आज की मेरी रेमेडी कैसी लगी। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ में जो नोटिफिकेशन बेल का बटन होता है इस पर जरूर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप कोई और रेमेडी जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं इस रेमेडी को हमें कैसे तैयार करना है। रेमेडी को बनाने के लिए हम एक पैन को गर्म करने रखेंगे और उसके बाद हम इसमें एक बड़ा मग पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पर ये मिल्क मग लिया है, ये बड़े साइज़ का मग है। और अभी हम इस पानी को बॉईल होने देंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पर ये 4 काली मिर्च और 2 लौंग ली है। इन दोनों ही चीज़ों को कूटकर हम इसका पाउडर बना लेंगे और हम इसे पानी में डाल देंगे और पानी को बॉईल होने देंगे। लौंग सर्दी में बहुत फ़ायदेमंद होती है, इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। काली मिर्च का सेवन करने से सर्दी के मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम में राहत मिलती है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये 4 से 5 तुलसी की पत्तियाँ ली हैं, इसको मैंने अभी धो लिया है। तो हम इसे पानी में डाल देंगे और पानी को अभी हम लो फ्लेम पर 2 से 3 मिनट तक बॉईल होने देंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पर ये आधा चम्मच सौंठ का पाउडर लिया है। सौंठ में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो कि सर्दी में होने वाली बहुत सी समस्याओं से छुटकारा दिलाते हैं। और तुलसी, जैसा कि सब लोग ही जानते हैं, प्राकृतिक औषधि है और ये सर्दी में होने वाली बहुत सी समस्याओं से हमें छुटकारा दिलाती है। तो अभी हम इस पानी को 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल होने देंगे। और हमें इस पानी को तब तक बॉईल करना है जब तक कि ये जो हमने पानी रखा है उसका आधा ना रह जाए। और उसके बाद मैंने यहाँ पर ये एक बड़ा चम्मच गुड़ लिया है, तो मैंने गुड़ को छोटे छोटे पीस में इस तरीके से करके इस पानी में डाला है। आप गुड़ को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, और अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो फिर आप शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। प्राकृतिक तौर पर पाए जाने वाला गुड़ स्वाद के साथ सेहत का भी खजाना है। इसकी तासीर गर्म होने के कारण यह सर्दी, जुकाम और ख़ास तौर से कफ से राहत देने में मदद करेगा। हमें इस काढ़े को तब तक बॉईल करना है जब तक कि ये बॉईल होकर आधा ना रह जाए। तो अब हम इसे छान लेंगे। तो अभी हमने यहाँ पर इस काढ़े को छान लिया है और इस तरीके से तैयार हो जाती है हमारी ये होम रेमेडी, जिसे कि हम काढ़ा के भी नाम से जानते हैं। और ये हमें सर्दी, खांसी, जुकाम इन सभी चीज़ों से राहत दिलाएगी। और इसे हमें दिन में 2 बार पीना है। और अगर आप इसको ऐसे नहीं पी सकते हैं तो फिर आप इसमें थोड़ा सा गर्म दूध भी ऐड कर सकते हैं। और बच्चों के दूध में हम इसको 2-2 चम्मच कर ऐड कर सकते हैं, अगर बच्चा साल भर का है तो। और अगर बच्चा साल 2 साल से थोड़ा बड़ा है तो फिर आप इस काढ़े की क्वांटिटी को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं उसको देते समय। और फ्रेंड्स, ध्यान रखिए, खास करके जब भी आप कोई काढ़ा पीते हैं या फिर कोई भी सर्दी, खांसी, जुकाम की इस तरीके से होम रेमेडी आप यूज़ करते हैं तो कभी भी इसको पीने के बाद 1 घंटे तक पानी ना पिएं। जब हम इसको पीते हैं तो हमारा गला थोड़ा सा गर्म हो जाता है और हमें उसको थोड़ी देर तक गर्म ही रहने देना है। तो ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने घर में बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सबको बना कर दीजिएगा। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। और अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज का ये मेरा वीडियो कैसा लगा। आगे मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।